अगर मैं ज्यादा पढ़ा लिखा होता तो ज्यादा से ज्यादा क्या होता, साइंटिस्ट बन जाता, आपकी तरह कहीं नौकरी कर रहा होता। नौकरी में क्या, फिर आप एक जगह स्थगित हो जाते ना। खुद का धंधे में तो क्या है, सामने पूरा दरिया पड़ा है, इसमें जितनी ताकत है आपको, जितना मर्जी पानी उलेचो उसमें से। तेरे शहर में है का बाजार साफा, चोरी बेसाफा, कदी आर पार का रेड ट्रेंड भी चले, देख मारे ब्रांड का